आज यकुम-मई है, मजदूरों का दिन। शेफ मियाओ ने सोचा आज वो किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट लाएगा। शेफ मियाओ ने मेहनती मजदूरों के लिए खाना बनाना शुरू किया और बड़े पतीले का ढक्कन उठाया। जब शेफ मियाओ प्यार भरे अंदाज में पतीले में चम्मच हिला रहा था, तब खुशबू ने पूरा किचन महका दिया। शेफ मियाओ ने हर बॉक्स में सिर्फ खाना नहीं रखा, उसने अपना प्यार, अपनी दुआ, अपना दिल भी डाल दिया और हर बॉक्स पर एक छोटा सा दिल चिपका दिया, जैसे कह रहा हो ये तुम्हारे लिए है। फिर वो ये बॉक्स लेकर निकला उन लोगों के लिए जो धूप में मेहनत कर रहे थे। थके जरूर थे, लेकिन उनकी मुस्कुराहट जिंदा थी। और फिर शेफ मियाओ ने उन सबके साथ बैठकर खाना खाया। खाना भी मीठा था और वो पल सबसे मीठा। मेहनत करने वालों की इज्जत करना सिखाएं, क्योंकि असली हीरो वो हैं जो चुपचाप दुनिया को चलाते हैं।